उर्दू टीचर के मस्जत अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम बात करेंगे जदीदियत और माँ बाप जदीदियत के बारे में जदीदियत के मानी नयापन और नई चीज के हैं अदब में जदीदियत से मुराद वो रवैये हैं जिन्होंने पुराने रिवायात को तर्क करके नए तर्ज अपनाए जदीदियत की तारीफ के हवाले से अख्तिलाफ भी सामने आता है क्योंकि कोई भी जदीद चीज वक्त गुजरने के बाद पुरानी हो जाती है जदीदियत की जो खूबियाँ या पैमाने बताए गए हैं उनमें रिवायतों से इंहराफ ना वाबस्तगी अकदार मिसालियत और असूलो जवाब से इनकार नज्म वजबत और इधारों से बेतालु लफ्ज़ों का तख्लीकी इस्तेमाल नए अल्फाज की तराश कदीम इजहार से गुरेज फनकार की इनफरादियत को तरजीह देना वगैरह शामिल है ज़दीदियत एक तर्ज़ फिक्र है सिर्फ नए जमाने में पैदा होने और लिखने से कुछ नहीं होता अहद हाजिर के अदीब शायर तर्ज़ फिक्र के अतबार से जदीदियत पसंद या रिवायत पसंद है असरी हसीियत या मासरीत भी जदीदियत नहीं है हर चीज अपने जमाने में जदीद होती है ये सही है लेकिन ऐसी हर जदीद चीज को जदीदियत का नमूना नहीं कह सकते फिर भी नून मीम राशिद ने भी हाली और आज़ाद के जमाने को अपने दौर की जदीदियत कहकर वही गलती की है जो जदीदियत के मुखालिफिन करते हैं माँ बाप जदीदियत की बात की जाए तो ये नज़रिया जदीदियत से निकला है यूँ कह सकते हैं कि जदीदीत के बेहस मुबास ने माँ बाद जदत को जन्म दिया ये असलाह उस मुकालमे का नतीजा था जिसमें पूछा गया था कि तरक्की पसंदी और जदीदियत के बाद क्या माँ बाद जदय से मुतल कोई मुकम्मल और जाम मुतालबा कलम नहीं हुआ जो इसका सही मॉडल पेश कर सके शेरो अदब में इसकी परछाइयाँ दिखाई देती हैं, मगर वो जदीदियत ही के साथ गुटमट हो गई। ये वो नस्ल थी जो कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों से जदीद मौरबी उलूम की सनद याफ्ता थी इसके अलावा अक्सरियत उनकी थी जो बजाते खुद फनकार नहीं थे बल्कि फन के ताजर थे या फन को तोलने वाले और फनकारों को मार्केट में लाकर उन्हें बुरा या छोटा बनाने वाले थे वो फनकार भी खुश होकर ऐसा अदब तख्लीक करने में मसरूफ थे जिसकी मार्केटिंग खूब हो सकती थी मगर वो माँ बा जदयीत के हदूद से बेखबर थे की इसके असल मकसद क्या है